एक हरे भरे जंगल में मीठू नाम का एक चंचल तोता रहता था। वो बहुत बातूनी था और सबका मन बहला देता था। उसी जंगल में चिंटू नाम का एक शरारती बंदर भी रहता था, जो पेड़ से पेड़ पर कूदते हुए दिन भर मस्ती करता। एक दिन मीठू पेड़ पर बैठा मीठे फल खा रहा था कि अचानक फल उसके हाथ से नीचे गिर गया। नीचे ही चिंटू बैठा था। फल सीधे उसके सिर पर गिरा और वो चौंक गया। उसने ऊपर देखा तो मीठू हंस रहा था